हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ज्ञान टेक सीरीज। फ्रेंड, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल पर स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपको अगर कोई फ़ोन करता है तो आपके स्पीकर नहीं आवाज़ करता है, जब भी आप किसी को कॉल करते हैं तो भी आपका स्पीकर काम नहीं करता है, अगर आप म्यूजिक सुनते हैं फिर भी आपका स्पीकर नहीं काम कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है आज के इस वीडियो में आपको कई सारी ट्रिक बताऊँगा जिससे आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको आ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स पर आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। ऊपर आपको सबसे पहले साउंड मोड को ऑन कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर रिंगटोन में क्लिक करके आपको अपनी रिंगटोन को ऐसे ही सेट करना है कि आपका यहाँ पर रिंगटोन म्यूट तो नहीं है सिलेक्ट, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप वॉल्यूम में क्लिक करके अपने वॉल्यूम को घटा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है सिस्टम साउंड का, यहाँ पर क्लिक करके अपने सिस्टम साउंड को भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये रहा पहला तरीका। दूसरा तरीका बता दूं, बहुत सारे फ़ोन में होता है कि आप अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लें, रिस्टार्ट करने के बाद ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है। तीसरी चीज़ क्या है, आपको थोड़ा सा नीचे जाना है सेटिंग्स पर, यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपली से ऊपर डाउनलोड एंड इंस्टॉल में क्लिक करके अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लें। अगर आपके फ़ोन पर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट मांग रहा है तो अपडेट कर लें। यहाँ पर मेरा सॉफ्टवेयर अप टू डेट है। इसके बाद आपको बैक होके जाना है, एक लास्ट सेटिंग बताने वाला हूँ। आपको जाना है जनरल मैनेजमेंट पर, आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग पर, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, जनरल मैनेजमेंट का ऑप्शन यहाँ क्लिक करेंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन रीसेट का। अब आपको यहाँ पर मेन टॉपिक देखना है, यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर एक ऑप्शन आता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग का, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको सिंपली से रिसेट सेटिंग में क्लिक कर देना है, यहाँ से आपकी नेटवर्क सेटिंग आपकी रिसेट हो जाएगी। इसके बाद आपका फ़ोन यहाँ से जो वॉल्यूम प्रॉब्लम थी और कई सारे जो भी प्रॉब्लम आपकी रही होगी वो फिक्स हो जाएगी। आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके ओपन करेंगे और आपकी यहाँ से वॉल्यूम के साथ साथ और जो भी प्रॉब्लम आपके फ़ोन में रही होगी सारी की सारी प्रॉब्लम यहाँ से आपकी फिक्स हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर।